जी हाँ फ्रेंड्स, वीडियो बात करेंगे आपसे टी फ्लो फ़ैन कैसे चेंज करना है। मैं आपको ब्लोवर चेंज करके दिखाने वाला हूँ। ये नया मॉडल है हिटाची का, 2023 का न्यू मॉडल आया है। इसको हमने ओपन कर लिया है और उसके अंदर आपको दिखाने वाले हैं ब्लोवर चेंज करके। तो उसकी हम ये पूरी जो है अच्छी तरीके से ग्रिल खोल लेंगे, ग्रिल खोल के आपको दिखाएंगे। और ये कूलिंग कोयल के जो पेच हैं, ये कूलिंग कोयल का पेच भी खोल लेंगे। इसके अंदर कूलिंग कोयल में सिर्फ एक ही पेच लगाया है, तो वो एक पेच खोल लेंगे। और बाकी जो है उसको बॉडी से अच्छी तरह से टच कनेक्ट किया हुआ है, उसको भी हम खोल लेंगे, अच्छी तरह से हटा लेंगे। हटाने के बाद ये नीचे जो है ट्रे है, पानी वाली ट्रे, जो इसको भी हम अच्छी तरीके से खोल लेते हैं। तो इस वीडियो में जो आपको बताने वाले हैं वो ये है कि इसमें जो ब्लोवर था, ब्लोवर में थोड़ी कमी ये थी कि जो उसको ब्लोवर था वो ब्लोवर चलने पर आवाज़ कर रहा था। जो इसकी साफ्ट होती है, जहाँ पर एक रबड़ लगी होती है बेरिंग टाइप का, तो उसमें कुछ लूजिंग थी। और दूसरा जो साफ्ट है वो थोड़ा सा लूज हो रहा था, जिसकी वजह से वो हिल रहा था, तो जिसकी वजह से वो चलते हुए पे आवाज़ कर रहा था। उसके अंदर हमने नया ही ब्लोवर चेंज किया है। तो ये हमने ट्रे भी ओपन कर ली है, ट्रे खोल ली है हमने। और ये ब्लोवर इसके अंदर से हम निकालने वाले हैं। आपको दिखा देता हूँ मैं ब्लोवर। ये एसी चलाया हुआ था पहले, थोड़ी देर पहले, तो जिसकी वजह से पानी इसके अंदर है अभी भी कूलिंग कोयल में। तो ये हम उसको ब्लोवर को निकाल लेते हैं अच्छी तरीके से। ये ब्लोवर हमने निकाल लिया और आपको दिखाएंगे जो हम नया वाला ब्लोवर लेकर आए हैं। तो यहाँ पर नया वाला ब्लोवर जो है हम आपको दिखा देते हैं निकाल कर। ये नया ब्लोवर है और ये हम इसको कनेक्ट करेंगे अपने एसी के अंदर। इसको हम लगाएंगे नए ब्लोवर। इसको पहले अब देख लेंगे इसके बराबर है या नहीं, तो हम इसको देख लेते हैं। वैसे तो कंपनी के हिसाब से आता है, ये बिल्कुल फिक्स होता है, तो मॉडल के हिसाब से होता है ये, क्योंकि ये नया मॉडल आया है, जिसकी वजह से हम इसको चेक कर रहे थे बस। ये हमने बुश भी नया लगाया है, जो उसका बेरिंग टाइप का होता है रबड़, वो भी हमने नई है। और ये ब्लोवर भी नया। तो उसका पेज जो हम ढीला कर लेते हैं, जो हमारी मोटर की शाफ्ट पर लगा रहता है पेज, वो पेज हमने लूज कर लिया है। और इसको कूलिंग कॉइल को उठाकर इसको ब्लोवर को हम इसे सेट करेंगे, अंदर डालेंगे इसके। तो आपको अच्छी तरीके से ब्लोवर जो है चेंज कर लेना होगा, तो कोई दिक्कत भी नहीं आएगी। ब्लोवर अगर आवाज़ कर रहा है या बेरिंग आवाज़ कर रहा है, तो वो भी आप देख लेंगे, अच्छी तरह सेट करेंगे। हमने यहाँ पर जो आवाज़ थी वो ब्लोवर साफ्ट होने की, ब्लोवर जो है ये इस साइड आप देख रहे होंगे, जिस साइड में कूलिंग कॉइल उठा हुई रखी थी, इस साइड जो है ब्लोवर का एक साफ्ट होती है, जो बेरिंग जो रबर टाइप की बेरिंग होता है उसमें कनेक्ट होती है वो, जिसकी वजह से लूज़ हो रही थी। तो जिसकी वजह से आवाज़ बहुत ज़्यादा कर रहा था, तो कस्टमर ने जो है कंप्लेंट कराई थी। कंप्लेंट पे हम गए थे, तो यहाँ पर जो हमने ब्लोवर नया ही चेंज कर दिया। तो ये ब्लोवर हमने नया चेंज कर दिया और यहाँ पर अच्छी तरह से फिटिंग कर लेंगे, ब्लोवर को टाइट कर लेंगे और सारे कनेक्शन वनेक्शन सब कुछ अच्छी तरीके से सेट कर लेंगे। जो पेज हमने खोले थे वही वहाँ से लगा देंगे, ट्रे व्रे सब कुछ लगा देंगे अच्छी तरह से। तो ये हम एक बार चेक कर लेते हैं, ये ठीक है, आवाज़ आवाज़ कुछ नहीं है। और कूलिंग कोयल के पेज भी हम लगा देते हैं। तो कोई भी दिक्कत आती है कभी किसी तरह की भी, तो आप कमेंट्स के द्वारा पूछ सकते हैं कि इस तरह की आप वीडियो बनाइए, तो हम उसी तरह की वीडियो आपको बनाकर दिखाएंगे किस तरह से आपको कनेक्शन करने हैं, पीसीबी के कनेक्शन, कंट्रोलर के कनेक्शन और स्विंग मोटर के कनेक्शन। स्विंग मोटर कैसे चेंज करें, पीसीबी कैसे चेंज करें, मोटर कैसे चेंज करें, जैसे आप बोलेंगे वैसे ही आपको दिखा देंगे। हिटाची के सारे मॉडल्स के बारे में आपको बता देंगे, क्योंकि हिटाची कंपनी का ही हम जॉब करते हैं, तो इसलिए सब कुछ हिटाची कंपनी का आपको सब कुछ दिखा देंगे, अच्छी तरह से बता भी देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो सब कुछ हम अच्छी तरह से सेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप अच्छी तरह से फिटिंग कर लेंगे, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। हमने ये फिटिंग कर ली है अच्छी तरह से। इसमें मैं आपको बता देता हूँ ये जो प्लास्टिक पार्ट होते हैं बहुत आसानी से टूट जाते हैं, तो आप जल्दबाजी नहीं करें, प्यार से काम करें, अच्छी तरह से सेटिंग में बिठाकर काम करें। जो इसके अंदर पार्ट्स प्लास्टिक के होते हैं वो टूटने के आसानी से चांस ज़्यादा रहते हैं। तो आप अच्छी तरह से काम करेंगे तो कोई टूटने वाली शिकायत भी नहीं मिलेगी आपको, नहीं कस्टमर आपसे नाराज़ होगा। तो आप ध्यान से काम करें। इसके अंदर ये नया मॉडल है, आप देख सकते हो ये सेंसर भी कहाँ लगा कर दिया है, और ये नए मॉडल की ग्रिल। तो यहाँ पर जो पहले जो एसी आते थे, तो इसी तरह से एसी आते थे, जो फ़िल्टर होते थे इसके आगे लगते थे। और जो कुछ टाइम में एसी जो हैं 17, 18, 19, 20 के जो एसी थे वो इस तरह के थे। 20 के बाद के जितने भी एसी आए थे वो ऊपर फ़िल्टर बना दिए थे। तो अब फिर दोबारा से हिटाची ने 2023 के मॉडल में यहाँ पर जो है एसी के जो फ़िल्टर हैं वो आगे लगा दिए हैं, जो जो डस्ट खींचता है ए ब्लोवर से,
और कॉइल पे होके डस्ट जाती है, तो वहाँ पर जो फ़िल्टर लगे होते हैं, तो वहाँ पर जो कॉइल वाले फ़िल्टर होते हैं वो यहाँ पर लगा दिए उन्होंने आगे फ्रंट पे। यहाँ पर जो ये प्लेट है, ये वाली प्लेट आपको ये बताऊँ किसने लगाई है, ये फ्लेयर के लिए लगाई है। फ्लेयर आप यहाँ से टाइट वाइट खोल सकते हैं आसानी से, कोई पूरा है वो आपको अच्छा स्पेस मिल जाता है, जिसकी वजह से आप अच्छे तरीके से काम कर सकते हो। तो यहाँ पर ये इसलिए एक अलग से ही प्लेट ढक्कन लगा दिया है इसका प्लास्टिक का। तो इसी तरह से फिटिंग कर लेते हैं, हमने फिट कर लिया है और इसमें जो है स्क्रू लगा देते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो फ़िल्टर यहाँ पर लगे होते हैं। तो इसको आप कभी भी खोलेंगे तो यहाँ पर एक पेज यहाँ पर लगाना पड़ता है, यहाँ पर खोलना पड़ता है एक पेज। ये नया मॉडल है, यहाँ पर नए मॉडल पर आपको सिर्फ 2 ही पेज मिलेंगे। एक तीसरा पेज जो मैं इसको कवर लगा रहा हूँ, ये वाला टीन वाला, तो यहाँ पर एक इसको कवर का लगाने के पर भी एक पेज रहता है और एक इसके अंदर पेज रहेगा और एक लेफ़्ट साइड में एक पेज लगेगा। तो वहाँ पर आपको इस तरह से ये स्क्रू लगा लेने हैं। 3 स्क्रू लगाएंगे, यहाँ पर देख सकते हो ये वाला स्क्रू लगेगा और बाकी इसमें कहीं स्क्रू नहीं दिए हैं। बाकी सब इसमें जो उसमें प्लास्टिक वाले जो सांचे होते हैं, फ्रेम जो होता है, उसी के अंदर ये लॉक फिट हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये अच्छी तरह से मजबूताई से रुक जाता है, कहीं पे भी लूज़ या कनेक्शन किसी तरह से कोई नहीं होता। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड ये वीडियो पसंद आई लाइक और शेयर करें, और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन जरूर दबा दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।